एक चिड़िया अपने अंडे देने के लिए घर ढूंढ रही होती है। जब उसे घर नहीं मिलता तो एक बच्चा अपने घर से चिड़िया को देखता है और बच्चा चिड़िया को देख के खुश हो रहा होता है। तो चिड़िया सोचती है क्यों ना इसके घर में ही अंडे के लिए घोंसला बना लूं, और वह घोंसला बना के अंडा दे देती है। और कुछ दिन बाद अंडे में से बच्चे निकल आते हैं। तो वह बच्चा चिड़िया के बच्चों के साथ बहुत मस्ती करता है और चिड़िया भी ये देख के खुश हो जाती है, पर चिड़िया फिर भी रो रही होती है। लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।